हमारे आज लेकर आए आपके लिए ZX10R और Z900। इसमें लगा हुआ हमारा एक्सॉस्ट है स्टॉक, इसमें लगा हुआ हमारा SC प्रोजेक्ट। आज आपको दिखाएंगे किसकी साउंड बेटर है और कैसी साउंड निकलती है। सबसे पहले हम देखते हैं 10R की। अब हमारे पास Z900 इसमें लगा हुआ है SC प्रोजेक्ट, जो कि आपको पता सबसे ज्यादा लाउड बवाल मचाया था।